Hi guys, this is Disha. Welcome to another video and I hope you people are doing great. So for today's video, I'm very excited because this is my first time ever online shopping experience in UAE. So for a very long time, I was looking for a good place to shop online and then I found out this app called Noon, which is very famous here, and I placed my order. I was very dicey ki kya मतलब मैंने जो ऑर्डर किया है वो कैसा आएगा. सो नाउ फाइनली द पार्सल इज हियर विद मी एंड आई एम गोइंग टू शेयर विद यू कि मैंने क्या ऑर्डर किया था और कैसा आया है. सो स्टे ट्यून्ड एंड ऑल्सो इफ यू आर न्यू हियर डोंट फॉरगेट टू हिट द सब्सक्राइब बटन एंड द बेल आइकन सो दैट वी कैन स्टे कनेक्टेड. वेरी फर्स्ट प्रोडक्ट दैट आई हैव विद मी इज अ स्वेटर एंड दिस इज फ्रॉम अ ब्रांड नेम्ड Trendyol and I ordered size M in this. This is the sweater, very pretty lilac color. This costed me 35 AED, which is around 700 INR. But I would not call this a sweater because sweater बने होते हैं ठंड रोकने के लिए and ये जो stuff मुझे आया है ये I don't think ठंड रोक सकता है. Nylon stuff है ये, पर ये बहुत ही पतला stuff है. मे बी बिकॉज यहाँ कम ठंड पड़ती है और इतना पतला स्वेटर सफिशियंट होता है ठंड रोकने के लिए, इसलिए दे कॉल इट अ स्वेटर. बट अगर आप इंडिया में रहते हो तो आप इसको बिल्कुल भी स्वेटर नहीं बोलोगे. दीज आर द स्लीव्स. कलर मेरे को इसका बहुत प्रिटी लगा एंड ये आगे आपको एक ऐसा हार्ट मिलेगा. दिस हार्ट इज ऑफ नेट, तो ये सी थ्रू है, तो आप अंदर जो भी चीज पहनोगे यू हैव टू बी केयरफुल. द नेक्स्ट प्रोडक्ट दैट आई ऑर्डर्ड इज एन ओवरसाइज T-shirt and I ordered this for workout purpose. So this is the T-shirt and this is from a brand named Jacqueline De Jong. I hope I'm pronouncing the brand correct. This T-shirt costed me 18 dirham, which is around 400 INR. The size I ordered is M and it's way too oversized. But मेरे को ये T-shirt अच्छी लगी. I liked it. इस पे ऐसे embroidery है which says power and then there is some quote written. I really liked it. Material stretchy है और cotton है. Material इसका मुझे बहुत अच्छा लगा है and probably I'll try some more pieces of this brand क्योंकि मुझे price wise quality अच्छी लगी है इस brand की. Product that I have with me is a cord set and that is this T-shirt and skirt. This is from a brand named Sivi into Gen M. I know the brands sound very weird. मैं भी ये सारे brands पहली बार ही सुन रही हूँ. और I ordered size L in this and you would not believe how much it costed me. This costed me just 20 AED, which is around 400 to 440 INR. Although the cord set is very basic, just a simple grey crop T-shirt and a simple grey skirt. Pencil skirt. When you wear this, it looks very stylish. Or around 400 INR mein milna, I think it's a good deal. The fabric is cotton, बहुत अच्छा वाला cotton है. इसको already एक बार पहन चुकी हूँ और ये wash भी हो चुका है. तो wash होने के बाद भी इसका stuff वगैरह सब as it is है. मुझे थोड़ा loose था, मैं इसमें M size ही pick कर सकती थी. But anyway, I love this and I'm also going to try more from this brand. Next, I ordered one more oversized T-shirt for workout purpose and this is from the same brand jiska wo lilac sweater tha, Trendyol. This costed me 15 AED, which is around 300 INR and I ordered size M in this. This is the T-shirt. It looks crushed because मैं इसको एक बार already पहन चुकी हूँ and ये बहुत अच्छी निकली है. The quality of the fabric is very premium. ये इसका bag है. You get these stars. एक्चुअली ये स्टिकर्स हैं बट ये वॉश होने पे बिल्कुल भी नहीं निकले. दे आर एज इट इज. बहुत ही ब्रीदेबल फैब्रिक है, परफेक्ट फॉर जिम. नेक्स्ट आई ऑर्डर्ड दिस स्वेट शर्ट. दिस इज अगेन फ्रॉम द सेम ब्रांड नेम्ड Trendyol एंड आई ऑर्डर्ड साइज M इन दिस एंड दिस कॉस्टेड मी 40 AED, विच इज अराउंड 880 INR. सो दिस इज द स्वेट शर्ट. लुक्स वेरी स्टाइलिश और इस पे आगे ऐसे ये बॉस्टन लिखा हुआ है. यू गेट दिस कॉलर्ड वाला स्टाइल हियर. दिस कॉलर इज अटैच विद द स्वेटशर्ट और पहनने पे ये बहुत स्टाइलिश लगती है. दीज आर द स्लीव्स. थोड़ा सा इसको लूज लूज वाला फिट वाला स्टाइल दिया है. द कलर इज वेरी पॉपिंग वाला ब्लू, बहुत अच्छा लगा मुझे. जो इसका फैब्रिक है वो भी थिक आया है जो ठंड रोक सकता है, अनलाइक दैट लाइलैक वाला. आई ऑल्सो ऑर्डर्ड प्लेटफॉर्म सैंडल्स. दीज आर द सैंडल्स. दिस इज फ्रॉम अ ब्रांड नेम्ड जिंजर
and this costed me 63 AED, which is around 1300 INR. The size I picked was 39 euro. ये sandals का color जो था मुझे ऐसा लगा कि काफी सारे outfits के साथ जा सकता है एंड ये ऐसे इस पे चेन डिटेलिंग है, ये मुझे बहुत स्टाइलिश लगी। पहनने में भी ये बहुत कंफर्टेबल है, बट इट्स जस्ट दैट कि मुझे थोड़ा सा इसके स्ट्रैप जब मैं बंद करती हूँ तो चुभता है, तो मैंने सोचा था कि मैं इसका ऐसे ये निकाल दूंगी, ये ऐसे निकल सकता है, ऐसे निकल सकता है, तो मैं इसको ऐसे ही पहन लूंगी बिना इसको लगाए। द नेक्स्ट एंड द लास्ट प्रोडक्ट दैट आई हैव विद मी इज अ हैंड बैग। So this is the bag. This is from a brand named Ella, and this costed me 42 AED, which is around 920 INR. The cream or nude ka combination mujhe bahut hi classy laga. And if you see inside, you will get this closure and a pouch inside. This is the pouch. Main aapko nikal ke dikhati hu. ये पाउच आपको मिलेगा अंदर। If you wish, you can keep the pouch inside. अगर आप कुछ ऐसी चीजें रखनी है जो आपको गिरने का डर है बैग से, एंड यू ऑल्सो गेट दिस बिग स्ट्रैप विद दिस। यहाँ पे आप स्ट्रैप का लेंथ भी एडजस्ट कर सकते हो, यू हैव दिस प्रोविजन एज वेल। ओवरऑल मुझे बैग की क्वालिटी बहुत अच्छी लगी और ये बहुत स्टाइलिश सा लगा मेरे को, एंड या दिस इज द बैग। Overall, if you talk about my shopping experience, I kind of liked it. Majority of the products की quality अच्छी आई है, और अगर हम price wise ही बात करें तो I think the products I ordered were worth it. कुछ ऐसा नहीं था कि बहुत extraordinary costly था. If you talk about my online shopping experience in India versus here, तो मैं ये बोलूंगी कि यहाँ पे ना बहुत ही limited options होते हैं और बहुत ही basic designs होते हैं. You will not get very colorful and very printed clothes. मुझे selection में बहुत time लगा क्योंकि मुझे बहुत ही ऐसे white, black, grey ऐसे ही कपड़े दिख रहे थे बस. Myntra पे तो हमारे साथ ये होता है ना कि बहुत सारे option होते हैं, तो वो चीज यहाँ नहीं थी। बट अनदर थिंग दैट आई लाइक वॉज डिलीवरी। मैंने आज ऑर्डर किया एंड विद इन 24 आवर्स नेक्स्ट डे मेरे डोर के बाहर ये बॉक्स रखा हुआ था। इट काइंड ऑफ फेल्ट वियर्ड क्योंकि मुझे सिर्फ एक नोटिफिकेशन आया कि योर ऑर्डर हैज बीन डिलीवर्ड। नोबडी नॉक्ड माई डोर, नोबडी रैंग द बेल, तो मैं थोड़ी सी डर गई। बट मैंने जब दरवाजा खोला तो फुटमैट पे ये बॉक्स रखा हुआ था। सो या दैट्स इट फॉर दिस वीडियो। आई होप यू गाइज एंजॉयड वॉचिंग दिस। इफ यू डिड, लेट मी नो इन द कॉमेंट सेक्शन एंड प्लीज इस वीडियो को लाइक करके जाना। अगर आप चैनल पर नए हो, डोंट फॉरगेट टू हिट द सब्सक्राइब बटन। आई विल मीट यू इन माई नेक्स्ट वीडियो। टिल देन, गुड बाय।